प्यार निभाने आना चाहिए जनाब, वो तो सबको जाता है। मिलो कभी चाय पर, फिर से किस्से बुनेंगे। तुम खामोशी से कहना, हम चुपके से सुनेंगे। चलो आज फिर मुस्कुराया जाए, बिना माचिस के कुछ लोगों को जलाया जाए। गिरते हुए पत्तों ने मुझे ये समझाया है, बोझ बन जाओ तो अपने ही गिरा देते हैं। जो हम रूठ जाएं तो हमें मनाए कौन, बस इसी फिक्र में खुश रह लेते हैं। अपनों ने ही सिखाया है कि कोई अपना नहीं होता। कुछ अलग करना हो तो भीड़ से हटकर चलिए। भीड़ साथ तो देती है मगर पहचान छीन लेती है। मोहब्बत है तुमसे इसलिए खूबसूरत लगती हो, खूबसूरत हो इसलिए मोहब्बत नहीं है। किस्सा बना दिया उन लोगों ने भी मुझे, जो कल तक मुझे अपना हिस्सा बताया करते थे। शब्दों के इत्तेफाक में यूं बदलाव करके देख, तू देख कर ना मुस्कुरा, बस मुस्कुरा कर देख। किसी की तलाश में ना निकलो, लोग खो नहीं जाते, बहुत बदल जाते हैं। थोड़ा इंतजार तो कर लेते, वक्त ही तो खराब था, दिल तोड़े का।